छपरा जिले में देर रात से हो रही बारिश के कारण लगभग कई मुख्य मार्गों पर पेड़ गिर गया है। पेड़ गिरने की वजह से कई जगहों पर जाम की समस्या देखी जा रही है। कई सड़कों पर जल जमाव बहुत ज़्यादा है। कई गांवों में भी जल जमाव के कारण लोग परेशान हैं। आपको बता दें कि लगातार 10 घंटे से ज़्यादा से लगातार बारिश हो रही थी, जिसके बाद से यह समस्या देखी गई। जनता बाजार ढोरनाथ मंदिर के पास भी एक विशालकाय पेड़ गिर गया है, जिसके वजह से वहां का भी आवागमन रुका हुआ है। प्रशासन से आग्रह है कि इन सभी पेड़ों को जल्द हटवा लिया जाए, ताकि जो लोग समस्याओं से जूझ रहे हैं, जिन लोगों को भारी बारिश के बाद दिक्कतें हो रही हैं, वह दिक्कतें ना हो और आवागमन चालू हो सके। इस रील को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि प्रशासन तक यह वीडियो जाए और पेड़ों को हटाया जाए।